bounds. हेलो गाइस, मैं आज आपको दिखाऊंगा। आज आप GTA में आपको एक जंबो प्लेन कैसे मिल सकता है। तो आज पहले हम मैप में जाएंगे। जाने के बाद एक लोकेशन टिक करना पड़ेगा। वो ऊपर है और यहाँ पर टिक करना पड़ेगा। उसके बाद तो रिज्यूम दीजिए। आप अच्छे से देख लीजिए लोकेशन कहाँ है। ये देखिए यहाँ है, ये यहाँ लोकेशन, इस लोकेशन में है आपका प्लेन। तो हम चलते हैं। भी वो प्लेन एक चिक मारना पड़ेगा। उससे पहले उसका चिक का नाम है नॉट वांटेड। मतलब वो चिक क्या करता, को दूसरे शहर में जा रहे हैं ना, तो वो चिक काम करता है। हमारे पीछे कोई भी पुलिस नहीं पड़ेगी। तो हम चलते हैं अभी, विदाउट टाइम वेस्ट किए अभी फ्लाइंग करके जाते हैं बुलेट की तरह तेज। हम जा रहे हैं और थोड़ी दूरी में है। हाँ यहाँ है, यहाँ लाइन करना पड़ेगा। आगे आगे अब थोड़ा चलना भी पड़ेगा। यहाँ ये एरिया, यहाँ प्लेन रहता है। अब चलो चलते हैं। देखिए ये उठ रहा है और देखिए बड़ा सा प्लेन। अंदर जाइए। देखिए आपको ये बड़ा प्लेन मिल गया है। देखिए दोस्तों वो बड़ा सा प्लेन। अभी ऊपर जाइए सीढ़ियों से। उसके बाद ये बहुत बड़ा प्लेन है दोस्तों, फिक्र करने की जरूरत नहीं, उड़ जाएगा। देखिए मैं ऊपर जा रहा हूँ। आपको ये दिखेगा। पीछे जाइए। देखिए आ गया है वो प्लेन। अब थोड़ा मुड़ जाइए। मुड़ जाइए। बहुत कॉम्प्लिकेट प्लेन है दोस्तों, कहीं भी टकराने न को दीजिए, नहीं तो ये टूट जाएगा और ब्लास्ट भी हो सकते हैं। कॉम्प्लिकेट प्लेन है दोस्तों, इसीलिए बोल रहा हूँ मैं। देखिए दोस्तों मैंने सीधा कर दिया। अब उड़ान की बारी है, तो फुल हाई स्पीड में लगा दीजिए। देखिए उड़ चुका है दोस्तों हमारा प्लेन। बहुत मस्त, बहुत अच्छा उड़ रहा है दोस्तों। पूरा GTA 5 की तरह ये जंबो प्लेन है। देखिए दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों तो लाइक
शेयर कमेंट कीजिए, और मैं अगली वीडियो में आपको GTA सैन एंड्रेस में आयरन मैन मोड कैसे डाउनलोड करते हैं वो भी दिखाऊंगा। तो मिलते हैं।